जब से मैंने ये वाली कार खरीदी है पता नहीं तब से मेरे साथ अजीबोगरीब चीजें हो रही हैं। और कल रात तो ये कार अपने आप ही चलने लगी और ये देखने के बाद मैं बहुत ज्यादा डर गया। तो फिर उसके बाद मैं इस कार को लेकर मैकेनिक के पास गया, लेकिन मैकेनिक ने मुझसे कुछ ये कहा। भाई देखो, सिंपल सी बात है, इस कार के अंदर एक चुड़ैल है और चुड़ैल तो बस यही कह रही है कि देखो तुम्हारे चैनल को सिर्फ 10% लोगों ने ही सब्सक्राइब किया है और बाकी लोग सिर्फ वीडियो देख के चले जाते हैं। तो चुड़ैल सभी लोगों से हाथ जोड़ के बस यही कह रही है कि सभी लोग सपोर्ट करो और जैसे ही सभी लोग लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे आपकी गाड़ी अपने आप ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों आप सभी लोग लाइक और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से हमारी सुपर कार ठीक हो जाएगी।